तो नमस्कार दोस्तों, आप लोग का स्वागत है हमारे YouTube चैनल डीके टेक्निकल पर। आपका स्वागत है। तो कैसे फ्रेंड, उम्मीद करते हैं आप अच्छे हो। अगर हमारे चैनल पर नए तो चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। में एसी फैन जो होता है, जो टेबल फैन जो होता है, जो बिल्कुल तरह से खराब हो जाते हैं। मतलब पहले जितनी हवा देते उतनी अब हवा नहीं देते। तो हवा को कैसे मतलब चेंज करें, मतलब हवा कैसे बढ़ाए जाते हैं, तो रिपेयर करना बिल्कुल तरह से 0 से लेकर 100% में हम सिखा दें। तो कैसे घर बैठे फ्री में आप रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये वीडियो को आप अपनी दोस्त को पास भी शेयर कर लें, क्योंकि दोस्त को घर में ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है ना, तो घर बैठे आसानी तरीके से मतलब प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उस तरह से धीमे धीमे चलते हैं। मतलब ये पंखा हवा तो देती है, लेकिन मगर उतनी तेज हवा नहीं देती। जैसे हमने यहाँ पर जो पंखा को हमने ऑन करते हैं, तो चलिए फिर हम देखिए, हमने यहाँ पर जो पंखा को हम ऑन करते हैं, देखिए ये तेज़ी चलते हैं मगर उतनी तेज़ी नहीं चलती है। देखिए ये हवा तो बिल्कुल तरह से देती है, मगर उतनी हवा नहीं देती जितनी हवा क्या क्षमता है, उतनी हवा नहीं देती है। तो चलिए हम क्या कैपेसिटर हम चेंज करते हैं, तो हवा देते ज़्यादा नहीं देते, सो देखते हैं। तो सो फ्रेंड देखिए, हम पहले यहाँ पर नट को हम अच्छे तरह से खोल लेते हैं, ताकि ये खोलने के बाद यहाँ पता चलेंगे ये वहाँ कैपेसिटर में प्रॉब्लम क्या है। तो देखिए कैपेसिटर जो अच्छे है, मगर ये वाला जो काम करने के लिए तो काम है, मगर ये वाला फुल काम नहीं करते। तो हम पहले क्या करते हैं, तार को अच्छे तरह से समझ लेना है, उसके बाद तार को खोलना है। जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं, ये दोनों तार जो हमने खोल लेते हैं। तो देखिए ये वाला जो कैपेसिटर हमने मार्केट से किना है, जो 5-10 रुपये के अंदर में मिल गया है, उसके बाद 5-10 रुपये के अंदर में आप इजी तरीके से आप चेंज कर सकते हैं। तो चलिए हम पहले क्या करते हैं, अच्छे तरह से हम यहाँ पर जो खोल लेते हैं, आप अच्छे से देखना। तो चलिए फिर हमने ये वाला तार को हम अच्छे तरह से खोल लिया है। देखिए यहाँ पर जो 3 तार है, हमें 2 तार मतलब एक तार को खोल लिया है। उसके बाद यहाँ पर दोनों पर कैपेसिटर लगा देना है। तो चलिए हम कैपेसिटर को हमने लगाते हैं। पहले हम ये वाला कैपेसिटर के ख़राब को हमने मतलब हटा देते हैं। उसके बाद ये वाला कैपेसिटर को हमने क्या करते हैं, मतलब पावर में देकर हमने शॉर्ट कर देते हैं। तो लाइन देने के बाद आपको पहले ये वाला शॉर्ट करने पड़ेगा। जैसे कि देखिए हमने शॉर्ट कर दिया है, उसके बाद यहाँ पर लगाना है। तो चलिए हमने लगा लेते हैं कैपेसिटर को, नया कैपेसिटर को लगाते हैं। और यहाँ पर जो है ये वाला तार को अच्छी तरह से लगा लेना है। उसके बाद यहाँ पर पावर दे देंगे, मतलब ये वाला लेफ्ट या राइट होगा ना, तो इसलिए हमने पावर देते हैं। मतलब अभी तो पता नहीं है, तो चलिए हम पावर दे देते हैं इसके। तो चलिए फिर आप अच्छे से देखना, मतलब पहले से बिल्कुल तरह से मतलब पहले से बिल्कुल तरह से ये वाला फास्ट चलेगी। आप अच्छे से वीडियो देखना। तो चलिए हम फैन को हमने ऑन करते हैं। देखिए फ्रेंड, ये बिल्कुल तरह से ये फैन मतलब ज़्यादा हवा देते हैं। तो चलिए हम पहले इसको हमें अच्छे तरह से खोल। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पर हमने अच्छे तरह से मतलब टेप मार देते हैं, ताकि यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं हो सकती, इसलिए हमने अच्छे तरह से टेप मार देते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर लेना और दोस्त के पास भी शेयर कर लेना, ताकि आपको घर बैठे फ्री में आप रिपेयर कर सकते हो मतलब फ़ैन को। तो चलिए फिर हम अच्छे तरह से ढक्कन को अच्छे तरह से हम लगा लेते हैं। रिंच से हम अच्छे तरह से टाइट कर लेते हैं, ताकि अच्छे से ये वाला वर्क करेंगे। और उसके बाद फिर से हम टेस्ट कर लेते हैं, मतलब ये वाला जो चालू होता है नहीं होता है। देखिए कितने अच्छे मतलब चालू हो सकते हैं, मतलब बहुत हवा देते हैं। तो सो फ्रेंड, हम इसको टेस्ट कर लेते हैं, मतलब कितनी पावर हवा देते हैं। तो चलिए हम फैन को हम ऑन कर देते हैं। देखिए बिल्कुल तरह से ये वाला फैन बिल्कुल तरह से ज़्यादा हवा देते हैं। देखिए, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर लेना और दोस्त के पास भी शेयर कर लेना। तो कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर लेना और दोस्त के पास भी शेयर कर लेना। तो चलिए वीडियो को यहीं पर हम रख देते हैं।